जब तुम्हारी इज्जत बचाने के लिए शहर की शराफत कम पड़ जाएगी, उस दिन तुम्हें इस दरिंदे की याद आएगी। नवाब की जगह लेने के लिए आपको सिर्फ यही एक गधा मिला था क्या? इसको तो यह भी नहीं पता होगा कि पिस्तौल की नल्ली कहां होती है, उसका ट्रिगर कहां होता है।